ऐसा प्रोडक्ट जिसमें आपके पास 10 बीमारियों का इलाज है और ये प्रोडक्ट आपको 100 रुपये की पैकिंग में भी मिल जाएगा। 100 रुपये में इसको आप एहतियात के तौर पर भी, इलाज के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जिसमें वायरस से फैलने वाली बीमारी जैसे NDIB, सांस की बीमारी, फंजाई से कोई फैल गई, ठीक है, कोई बलगम जम गया, माइक्रोप्लाज्मा हो गया, CRD आ गया, तो ये प्रोडक्ट क्या है, इसकी डोजेज कैसे करनी है, एहतियात में कैसे इस्तेमाल करवाना है, इलाज में कैसे। हमारे फार्मर भाई एहतियात के तौर पर प्रोडक्ट चलाते नहीं है, फिर जब मसला आ जाता है तो फिर में उसमें नुकसान ज़्यादा हो जाता है। पहले मैं आपको इसको अलामतों फ़वाइद बता दूं कि ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होती है, फिर मैं आपको इसका डोजेज बताऊंगा। वायरस से फैलने वाली बीमारी जैसे कि NDIB वगैरह में इस्तेमाल की जाती है। इसके बाद फंजाई और सांस लेने में मुश्किल से बचाता है ये मैंथोहॉक्स जो है, ठीक है। इसके बाद सांस की नाली में जो बलगम और को दूर करता है। इस जिस तरह आपके चूज़े के नाक में से रतूबत आ रही होती है, सांस की नाली अगर आप मोटालिटी होती है, आप उसको खोलते हैं तो आपको सांस की नाली में बलगम नज़र आएगा। इसके बाद माइक्रोप्लाज्मा जो जिसकी वजह से मोटालिटी ज़्यादा हो जाती है और CRD के ख़िलाफ़ मौसर है, यानी CRD कोराइज़ा जो है, नाक में से रतूबत बहती है, चूज़े के गले से भी आवाज़ आना शुरू हो जाती है, खर खर की आवाज़ भी आ जाए तो उस वक़्त भी आप चला सकते हैं। अब खुराक को तरीका इस्तेमाल इसका क्या होगा वो आपको बताते चलें। और एहतियात के तौर पर अगर आप लोग आपका शेड में कोई ऐसा मसला नहीं है और आप इसके एहतियात के लिए इस्तेमाल करवाते हैं तो आप 1 मिलीलीटर 8 लीटर पीने के पानी में 3 से 5 दिन तक चलाएं और 1 महीने बाद ये आपने रिपीट करवाना है। वह बाकी हालत में 1 मिलीलीटर आपने 4 लीटर पीने के पानी में 3 से 5 दिन तक आपने इस्तेमाल करें, ठीक है जी। और अगर आप इसको चाहते हैं कि नहीं जी हमने पानी में नहीं चलानी, तो स्प्रे के लिए आप 200 मिलीलीटर फ़ी 10 लीटर पानी में मिलाकर आपने 3 से 5 दिन तक इस्तेमाल करनी है, यानी सारे परिंदों पर फ़ी लीटर के हिसाब से आपने इसको स्प्रे कर देना है। इसको ठंडी जगह पर रखना है। सांस लेने में आसानी और फौरी ऑक्सीजन के तौर पर ये लंग्स को मौसर करती है, ठीक है। और न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट के तौर पर भी इसको हम लोग इस्तेमाल करवा सकते हैं। अच्छा, इसके इंग्रेडिएंट में देख लें, अगर आप देखें तो मेंथोल, ठीक है, पाइन ऑयल, लेमन ऑयल, कैम्फोर ऑयल, पिपरमेंट ऑयल, थाइम ऑयल, लेवेंडर ऑयल, ये सारे ऑयल इसके अंदर मौजूद हैं। तो इसको आप लोग डिसीज़ में, न्यूकास्टल में, IB में, फंगल में आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो ये वीडियो कैसी लगी, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें।